अगर बार बार सर्दी जुकाम बना रहता है, जुकाम लगातार रहता है, नाक बंद रहती है, मौसम बदलते ही जुकाम होता है, तो एक छोटा सा काम, 4 पिन खजूर लें, गुठली निकाल के उसको लगभग 1 गिलास दूध में उबालें, उसमें 4 काली मिर्च और 1 बड़ी इलायची कूट के डाल दें, अच्छे से उबाल आने दें। उबल जाए तो उसको गैस से उतार के उसमें आधा चम्मच देसी घी मिला लें और सोते समय खाना खाने के 2 घंटे बाद पिन खजूर चबा चबा के खाएं और दूध को घूट घूट करके पिएं। उसके बाद पानी नहीं पीना है कम से कम 1 घंटे तक, उसके बाद सो जाएं। इसके अलावा 4 या 5 दिन